हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सो दोस्तों, क्लास 10th के हिस्ट्री के अंदर आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं नेशनलिज्म इन यूरोप चैप्टर का एक और इम्पोर्टेंट एमसीक्यू। सो दोस्तों, बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो एमसीक्यू हमें कहता है, हु सेड व्हेन फ्रांस sneezes द रेस्ट ऑफ द यूरोप कैचेस कोल्ड। कि किसने ये बात कही थी कि जब फ्रांस छींकता है तो पूरे यूरोप को ठंड लग जाती है। पूरा यूरोप कोल्ड मतलब पूरे यूरोप को सर्दी जुकाम हो जाता है जब फ्रांस छींकता है। तो किसने कही थी बात ये? ए ऑप्शन गैरिबल्दी, बी ऑप्शन बिस्मार्क, सी ऑप्शन मैजिनी, डी ऑप्शन ड्यूक मैटरनिच। सो दोस्तों, इसका आंसर है ड्यूक मैटरनिच, जो कि एक ऑस्ट्रेलियन चांसलर थे जिन्होंने ये बात को कहा था। सो गाइस, ये था क्वेश्चन। उम्मीद आपको अच्छा लगा होगा। और अगर आपको इससे पिछले वाले क्वेश्चन और इससे अगले वाले क्वेश्चन देखने हैं तो प्लेलिस्ट आपको साइड में दिख रही होगी, उस पर क्लिक कर दो तो आपके पास सारे क्वेश्चन खुल जाएंगे, आप देख सकते हो। ओके गाइस, और आपके भाई को चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना गाइस प्लीज। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। जय हिंद, जय भारत।